सबको ये खाना चाहिए सुबह उठ के। तो वही स्वागत है आपका एक और छोटे से हमारे प्यारे से ब्लॉग में। तो सुबह हो गई है, नहा धो के हम हो गए हैं तैयार खाने के लिए। तो आँखों में अभी भी नींद बाकी है, बट सूरज मामा सोने नहीं देते हमें। और अब लेते हैं अपना फर्स्ट ब्रेकफास्ट मील, गर्मियों का स्पेशल मील। सबको ये खाना चाहिए सुबह उठ के। तो वही ये हमारा सुबह का ब्रेकफास्ट। थोड़ा सा काला नमक। आजकल गर्मियों में बॉडी थोड़ी डाउन हो गई है, तो बड़ी ज़्यादा गर्मी हो रही है भाई पंजाब में। इतनी ज़्यादा गर्मी मैंने पहली बार देखी है अपनी लाइफ में। मैं तो पहले पालमपुर में रहते तो गर्मी होती नहीं है भाई, ये वहाँ पालमपुर में तो इसके मुकाबले पालमपुर में तो छोड़ो। चलो अपना ब्रेकफास्ट नहीं लेते, उसके बाद थोड़ा सा और कुछ खाएंगे, उसके बाद बाइक की सर्विस करवाने भी जाना है। इसको करते हैं ख़त्म। बल्किंग चली भाई, गर्मियों की बल्किंग ऐसे ही चलती है। तो वही ब्रेकफास्ट हो गया हमारा डन। बल्किंग चली हुई है हमारी, आपको जैसे कि पता है हमारा पूरा साल बल्किंग में निकल जाता है। तो ये हमारी बल्किंग चली है गर्मी वाली। तो अब हम जाएंगे बाइक की सर्विस करवाने। यहाँ पे खरड़ पे एक बड़ा कोई सर्विस स्टेशन खुला हुआ है, देखते हैं उनकी सर्विस, हमारी बाइक की सर्विस कैसे करती है। तो वहीं हम जा रहे हैं बाइक की सर्विस करवाने। ये हमारी बाइक है थोड़ी अभी कंडीशन, नंबर प्लेट भी ध्यान में देना। बड़ी गंदी सी हो रही है और सर्विस की बड़ी ज़्यादा ज़रूरत है हमारी बाइक को। तो वहीं बड़ी ज़्यादा धूप हो रही है, 42 डिग्री टेम्परेचर है यहाँ पे पंजाब में। चलते हैं। तो वही बाइक को हम ले आए हैं, पर बाइक ही होगी अब ज़बरदस्त सर्विस भाई। ये पीछे देख सकते हो स्पीड कार खरड़ पसंद किया। हमारी बाइक को चेक देखते हैं कैसी सर्विस कर। क्या वो भाई ध्यान लगता है ये यहाँ पर आएगा ना, ये चीज़ यहाँ होंगी तब ब्रेक इसका सही काम करेगा वो। हाँ वो तो अंदर को हो गया ना थोड़ा। और तो सर्विस हमारी बाइक आती है धुल के। 40 डिग्री टेम्परेचर में हम बाहर घूम रहे धूप में। इसको बोलते हैं भाई जवानी। बट भाई मैं यहाँ देख रहा हूँ कि
कुछ 50-60 साल के बूढ़े लोग भी इतनी धूप में ब्लिंकेट चला रहे हैं। भाई कितना स्ट्रगल है यार लोगों की लाइफ में। हमारी ज़िंदगी तो कितनी अच्छी दी है भगवान ने, सब कुछ दिया है, फिर भी हम भाई बहुत ज़्यादा गर्मी है और मेरा बोलने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है। कुछ लोग बनाएंगे तो ये है कोई फाइनल लुक हमारी बाइक की। भाई नंबर को इग्नोर करना। तो वहीं अब वापस आ गए हम। वैसे आ तो वापस कल ही गए थे, अब सुबह बना रहा हूँ। कल मेरा बिल्कुल मन नहीं था वीडियो बनाने का। और बाइक बिल्कुल अच्छी हो गई है, बिल्कुल मक्खन की तरह चल रही है अब। और शॉप का रिव्यू दूँ तो स्टाफ भी अच्छा था और अच्छी सर्विस दी उन्होंने, सस्ते में कर दी। मतलब इतना ज़्यादा कोई कॉस्टली है नहीं, आप करवाना चाहो तो कर सकते हो। 2025 में अच्छी सर्विस कर देंगे आपकी पूरी बाइक की। मैं बोलता हूँ 6-7 महीने में, 1 साल में जितना आपका बजट अलाउ करता है, एक साल में एक बार तो ज़रूर करवाओ ये वाली सर्विस। आपकी बाइक आपको थैंक यू ज़रूर बोलेगी, मेरी बाइक बोल रही होगी। तो यही था कुछ छोटा सा हमारा प्यारा सा व्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। राम राम, सभी को मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में।